अगर हम एक नाव को रॉकेट पावर्ड बना दे तो कैसा रहेगा, क्या नाव चल पाएगी? तो हम जो है क्या करेंगे, सिंपल पेपर की बोट बनाएंगे, उसके बाद में उसमें लगा देंगे इस तरीके के दिवाली रॉकेट थ्रस्टर्स की तरह। देखते हैं कैसा होता है, फटाफट से शुरू करते हैं। आप दोस्तों बड़े साइज की बोट बनाने के लिए चार्ट पेपर्स का यूज करेंगे। जो चार्ट पेपर है उसके ऊपर जो है सेलो टेप लगा देंगे कुछ इस तरीके की, जिससे कि पानी नहीं घुसे। अब इसकी नाव बनाते हैं। एक पे लगा दी, दूसरे पे लगा दी,